हेलो स्टूडेंट्स, सो बेटा टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद द सेकंड प्रॉब्लम ऑफ द रिकर्सन शीट। ओके, इफ़ यू विल गो थ्रू द प्रॉब्लम चिल्ड्रन, यू विल फाइंड की दैट इन दिस प्रॉब्लम अ क्लास कन्वर्ट इज गिवन। ओके, सी दैट व्हाट इज टोल्ड इन द प्रॉब्लम। अ क्लास कन्वर्ट हैज बीन टू एक्सप्रेस द डिजिट्स ऑफ एन इंटीजर इन वर्ड्स। ओके, एंड द डिटेल ऑफ द क्लास आर गिवन बिलो। द क्लास नेम इज गिवन एज कन्वर्ट, द डेटा मेंबर्स आर एन, a single data member is given, and then there are three member methods are given. The first method is given as convert, which is the constructor of the class. The second one is void input num to accept the value of the number, and the third method is void ext digit integer to extract the digit of n using the recursive technique, and by invoking function num to word print the digits of integer in n in words. Okay, and the last method is to print the digit of an integer in word. Okay class, so it is the structure of the class is given. Okay, and now we look at the answer of the sheet. So children, here we have the answer for this. Okay, first of all children, we have to look at the problem, that what is the main problem. So children, problem is that if we are having a data member in this class, that is n, and you have to input a value in this. For example, if I input 387, okay na? 1 minute children. Yes, I have taken the example of 378 actually. Okay, so in this example, now suppose that if you enter the 378, so your job is to print it in the word. For example, now it will print 3, 7 and 8. Okay children, so it is the main problem ki you have to print the digits of that number in word. Okay, if we are inputting 378, so then you have to print all the individual digit of that number in word, 378, like this. Okay, so now children, we look at the answer. See that a class convert is given, a data member n is assigned. First method is the constructor of the class convert, which is a default constructor, so we have to just initialize the n with 0. The next method is given inp num, which takes the entry of the n. Okay, so new scanner, enter a number and n equal to s dot next int. So the first thing you will do, you will input a number n. Okay, for example here I am inputting a value, that is 378, and that value will be stored into the n. After that children, look at the last method which is given in the class definition, num to word. Okay, so here see that num to words int to display the digit of an integer n in word. Okay, it was told in the problem. So now see that how are we managing this. So children, see that if you will go through the function, you will find that we are making use of a स्ट्रिंग एरे. हमने बेटा यहाँ पे एक स्ट्रिंग एरे बना लिया है, और इसमें देखिए हमने क्या किया है, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 और 9, 0 से 9 तक जितनी भी डिजिट्स हैं, इनको बेटा मैंने वर्ड के फॉर्म में यहाँ पे स्टोर कर लिया है. अब आप एक चीज़ यहाँ ध्यान दीजिए, ये जो डब्ल्यू डी नाम का जो एरे है, इसमें ये जो जीरो लिखा हुआ है, जो फर्स्ट जो इंडेक्स होता है, इसको हमने यहाँ वर्ड में रिप्रेजेंट कर दिया है. आपको पता है एरे का फर्स्ट इंडेक्स जीरो होता है. ठीक है, तो जीरो की प्लेस पे जीरो लिखा है, इंडेक्स वन पे ओ एन ई वन, फिर टू, फिर थ्री, फिर फोर, फिर फाइव, लाइक दिस. तो हर इंडेक्स पे बेटा वो हमने जो है उसको वर्ड के फॉर्म में रिप्रेजेंट किया हुआ है. 6 है, 7 है, 8 है और ऐसे यहाँ पे 9 भी है. ठीक, इसके बाद बेटा फिर अगली चीज़ यहाँ पे ध्यान दीजिए, अगली जो लाइन है सिस्टम डॉट आउट डॉट प्रिंट वर्ड और फिर ब्रैकेट में डी लिखा हुआ है. मीन सपोज बेटा डी में आप जो भी वैल्यू पास करोगे, सपोज बेटा आपने डी में 5 पास कर दिया, तो ये क्या प्रिंट करेगा, डब्ल्यू डी 5, यानी कि ये क्या प्रिंट करेगा, डब्ल्यू डी, और डी की वैल्यू 5 पास की है, तो यानी ये वर्ड वाले एरे के फिफ्थ इंडेक्स पे जाएगा, और कौन सी वैल्यू प्रिंट हो जाएगी, 5 प्रिंट हो जाएगी. ठीक है, ऐसे ही सपोज अगर आपने डी की वैल्यू 2 पास की है, ठीक है, तो ये क्या प्रिंट करेगा, डब्ल्यू डी डी, यानी कि डब्ल्यू डी 2. ठीक है, तो ये यहाँ पे देखिए 2 वाले इंडेक्स पे क्या लिखा हुआ है, टी डब्ल्यू ओ 2. ठीक है, तो यानी कि बेटा आप यहाँ पे डी की जो भी वैल्यू, जो भी एक डिजिट पास करेंगे, ये उस डिजिट को वर्ड में प्रिंट कर देगा. आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा.
अगला फंक्शन देखिए क्या है, void ext digit यानी extract digit, ठीक है, int num, इसमें आप एक नंबर पास करोगे, ठीक है, और ये क्या करेगा बेटा कि ये जो है नंबर से एक एक डिजिट को रिकर्सिव टेक्निक से एक्सट्रैक्ट करेगा और फिर हर डिजिट को वर्ड में प्रिंट करता जाएगा। और ये आपका देखिए रिकर्सिव फंक्शन है, कैसे, ये देखिए फंक्शन का नाम क्या है, एक्स डिजिट, और आप देखो तो ये अपनी बॉडी में अपने आप को ही यहाँ पे कॉल भी कर रहा है, ठीक है। तो ये फंक्शन कैसे काम करेगा, हम लोग इसको पहले चेक करते हैं कि ये देखिए यहाँ पे जो नंबर है, नंबर में हम क्या करने वाले हैं बेटा, ये जो क्लास में आपने जो एन की वैल्यू पास की है, यही वैल्यू हम लोग यहाँ पे इसको पास करने वाले हैं। तो इसकी जो वर्किंग है वो कैसे होगी, ये हम लोग जरा यहाँ पे एक बार चेक करते हैं, ठीक है। तो ये देखिए बेटा यहाँ पे मैंने इसकी बताई है वर्किंग, कि ये देखिए ये आपका फंक्शन है void ext digit, ठीक है, और ये एक नंबर की एंट्री लेगा, फिर ये यहाँ पे 3 लाइनें हैं, यहाँ पे बेस केस नहीं दिया गया है लेकिन जो रिकर्सिव केस दिया है। तो ये कैसे काम करेगा जरा चेक करते हैं। तो देखिए सपोज बेटा अगर आपने कभी पहली कॉल की ext digit और इसमें आपको पता है कि मैंने अपने प्रोग्राम में एन की वैल्यू क्या पास की है, 378, ठीक है, तो आपने सपोज ये वैल्यू पास कर दी, तो आपको पता है कि जो नम है, नम की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 378। और अब बेटा नम की वैल्यू 378 के लिए ये फंक्शन पहली बार चलेगा, चेक करेगा इफ नम इज ग्रेटर देन जीरो, इफ 378 इज ग्रेटर देन जीरो, यस आपको पता है कंडीशन ट्रू है, देन द कंट्रोल विल कम इन साइड द इफ एंड दीज थ्री स्टेटमेंट्स विल गेट एग्जीक्यूटेड। चेक करिए पहली लाइन चलेगी, इंटीजर डी इक्वल टू 378 मॉड्यूलस 10। तो ये देखिए बेटा ये डी में क्या निकाल के रख लेगा, यहाँ पे 8 रख लेगा, आपको पता है 378 का 10 से रिमाइंडर, द आंसर विल बी 8। तो इसके बाद आइएगा, तो ये आपकी फर्स्ट लाइन बेटा एग्जीक्यूट हो गई। इसके बाद देखिए सेकेंड लाइन ई एक्स टी डिजिट, और अब देखिए यहाँ पे ये फंक्शन अपनी सेकेंड कॉपी कॉल कर रहा है, ठीक है ना, ई एक्स टी डिजिट। तो जैसे ये लाइन रीड होगी आपको पता है कंट्रोल कहाँ चला जाएगा, अपनी सेकेंड कॉपी में। और यहाँ हमने देखिए पास क्या किया है, 378 डिवाइडेड बाई 10, ये देखिए क्या लिखा था, नंबर डिवाइडेड बाई 10, तो नंबर की वैल्यू 378 थी, इसको 10 से डिवाइड कर दीजिए, तो आपको पता है 378 जब 10 से डिवाइड होगा तो कितना हो जाएगा, 37। तो बेटा यही 37 लेके मैंने अपनी ये सेकेंड कॉपी यहाँ पे कॉल कर ली, तो ये लाइन आपकी एग्जीक्यूट होने चली गई। तो ठीक है, तो ये देखिए कंट्रोल आपका यहाँ पे आ गया, एक्स डिजिट 37। तो आप एक चीज़ यहाँ पे ध्यान दीजिएगा बेटा, पहली कॉल एग्जीक्यूट हो रही है, पहली लाइन एग्जीक्यूट हो गई, सेकेंड लाइन अभी एग्जीक्यूट नहीं हो पाई है, कंट्रोल आपका सेकेंड कॉल में चला गया। और इस प्रोसेस में आप देखो तो आपकी ये जो थर्ड लाइन थी नम टू वर्ड, ये वाली लाइन आपकी अभी एग्जीक्यूट ही नहीं हो पाई, क्यों, क्योंकि कंट्रोल वहाँ पहुँच ही नहीं पाया। थर्ड लाइन में कंट्रोल पहुँचने के पहले कंट्रोल कहाँ शिफ्ट हो गया बेटा, सेकेंड कॉपी में। तो अब आइए सेकेंड कॉपी में, बेटा सेकेंड कॉपी में ई एक्स टी डिजिट 37 आया है, नम की वैल्यू अब कितनी आई है, 37। तो 37 के लिए बेटा ये मेथड फिर से एग्जीक्यूट होगा, इफ 37 यानी नम इज ग्रेटर देन जीरो, यस अगेन द कंट्रोल विल कम इन साइड द इफ एंड अगेन दीज थ्री लाइन विल गेट एग्जीक्यूटेड। तो यहाँ पे आइए फर्स्ट लाइन इंटीजर डी इक्वल टू 37 मॉड्यूलस 10, तो आपको पता है द वैल्यू ऑफ डी विल टर्न टू 7 नाउ। आफ्टर दैट वी कम टू द सेकेंड लाइन ई एक्स टी डिजिट 37 डिवाइडेड बाई 10, तो आपको पता है 37 को जब आप 10 से डिवाइड करोगे तो कितना बचेगा आपके पास, 3 बचेगा, और ये 3 लेके बेटा ये अपनी थर्ड कॉल पे चला जाएगा। तो यहाँ पे भी देखिए वो वही सेम सीन क्रिएट हो गया, पहली लाइन तो एग्जीक्यूट हो गई और सेकेंड लाइन पे आते ही क्या हुआ, रिकर्सिव मेथड ने अपनी थर्ड कॉल यहाँ पे प्रोड्यूस कर ली और कंट्रोल कहाँ शिफ्ट हो गया, थर्ड कॉल पे ई एक्स टी डिजिट 3 पे, ठीक है। और आपकी ये जो थर्ड लाइन थी ये एग्जीक्यूट नहीं हो पाई, कौन सी, नम टू वर्ड वाली, ठीक है। इसके बाद फिर आइए एक्स डिजिट 3 पे, थर्ड कॉल पे आइए, अब की बार बेटा जो नम की वैल्यू आई है वो कितनी आई है, 3 आई है। तो ये देखिए जब आप 3 लेके आओगे, क्या 3 इज ग्रेटर देन 0, यस अगेन द कंट्रोल विल कम इन साइड द इफ, और यही 3 लाइनें चलेंगी, इंटीजर डी इक्वल टू 3 मॉड्यूलस 10, तो बेटा डी की वैल्यू क्या हो जाएगी, 3 हो जाएगी। एक्स डिजिट 3 डिवाइडेड बाई 10, तो बेटा 3 डिवाइडेड बाई 10 कितना हो जाएगा आपका, 0 हो जाएगा। तो एक्स डिजिट 0 ये अपनी क्या करेगा बेटा, फोर्थ कॉल पे मूव कर जाएगा, ठीक है। तो आपकी यहाँ देखिए फर्स्ट लाइन चल गई, सेकेंड लाइन एक्स डिजिट 0 ये एग्जीक्यूट होने चली गई, और नम टू वर्ड 3 ये लाइन आपकी एग्जीक्यूट ही नहीं हो पाई, ठीक है। और फिर आपका कंट्रोल कहाँ चला गया, आपका फोर्थ कॉल में। तो बेटा जब फोर्थ कॉल में आए आप तो क्या है, एक्स डिजिट 0, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए नंबर की वैल्यू अब की बार कितनी आई है, 0 आई है। एग्जीक्यूट करके देखिए, इफ नंबर इज ग्रेटर देन 0, नो 0 इज नॉट ग्रेटर देन 0, तो आपको बेटा पता है कि कंट्रोल आपका इफ के अंदर जाएगा ही नहीं, और इस
मेथड सेगमेंट में आप क्या देख रहे हो, इस मेथड की बॉडी में बेटा इफ के अलावा कुछ और है भी नहीं, यानी कोई भी लाइन एग्जीक्यूट नहीं होगी। ध्यान दीजिए, यहाँ पे कोई लाइन एग्जीक्यूट नहीं होगी और बिना कुछ किए ये फंक्शन आपका ओवर हो जाएगा, ठीक है ना। तो बेटा ये फंक्शन जब बिना कुछ किए ओवर हो जाएगा तो फिर क्या होगा, कंट्रोल कहाँ जाएगा? कंट्रोल बेटा फिर वापस वहीं लौट जाएगा जहाँ से आया था, ठीक है। तो ये कहाँ से आया था बेटा, थर्ड कॉल की सेकेंड लाइन EXT डिजिट 0 से। तो बेटा ये यहाँ से गया फोर्थ कॉल में और बिना कुछ किए लौट आया, तो अब आपकी ये सेकेंड लाइन एग्जीक्यूट हो गई। अब ये कंट्रोल कहाँ जाएगा, आपकी थर्ड लाइन पे मूव करेगा, ठीक है। थर्ड लाइन पे क्या लिखा हुआ है, नम टू वर्ड डी, और आपको पता है कि याले फंक्शन के अंदर डी की वैल्यू कितनी हमने कैलकुलेट की थी, रिमाइंडर 3। तो नम टू वर्ड 3, अब नम टू वर्ड 3 में आपको पता है अभी अभी हम लोगों ने बात की थी कि ये जो फंक्शन है नम टू वर्ड, ठीक है, नम टू वर्ड में जब आप डी की वैल्यू जब 3 पास करोगे तो ये क्या प्रिंट कर देगा, WD3 प्रिंट कर देगा, है ना। और WD3 जब आप पास करोगे तो ये क्या प्रिंट करने वाला है, 3 प्रिंट करने वाला है, ठीक है। तो यानी कि ये जो फंक्शन आपका नम टू वर्ड 3 आएगा, ये क्या प्रिंट कर देगा मॉनिटर पे, 3 प्रिंट कर देगा, ठीक है। जब ये 3 प्रिंट कर देगा, इसके बाद क्या होगा, आपकी ये थर्ड लाइन भी चल जाएगी और ये फंक्शन आपका ओवर हो जाएगा। अब कंट्रोल कहाँ जाएगा आपका, सेकेंड कॉल में, क्यों, क्योंकि जब ये फंक्शन ओवर हो गया तो ये फंक्शन पे कंट्रोल कहाँ से आया था, सेकेंड कॉल की सेकेंड लाइन यहाँ से आया था। तो अब आपकी ये लाइन भी एग्जीक्यूट हो जाएगी और कंट्रोल विल नाउ शिफ्ट टू द थर्ड लाइन, नम टू वर्ड डी, और डी में यहाँ पे याले फंक्शन में बेटा क्या वैल्यू है नम डी की, 7। तो नम टू वर्ड 7, फिर से वही सेम थिंग, आपका जो कंट्रोल है नम टू वर्ड में जाएगा और यहाँ पे क्या वैल्यू पास हुई इस बार, 7। तो 7 जब आप पास करोगे तो आपको पता है ये क्या करेगा, WD7 प्रिंट कर देगा, यानी कि आप मेरा जो यहाँ पे प्रिंट होगा रिजल्ट वो क्या प्रिंट हो जाएगा, 7 प्रिंट हो जाएगा। तो देखिए 3 तो पहले ही प्रिंट हो चुका था, ठीक है, और 3 के बाद अब यहाँ पे क्या करेगा, एक ब्लैंक स्पेस, क्यों, क्योंकि यहाँ ये देखिए WD के बाद हमने एक यहाँ पे दिया हुआ है ब्लैंक और सिस्टम डॉट आउट डॉट प्रिंट लिखा था, यानी कि लाइन भी नहीं चेंज होगी। तो 3 के बाद ब्लैंक था और अब ये सेकेंड कॉल से क्या प्रिंट कर देगा, यहाँ पे 7 प्रिंट कर देगा, ठीक है। और जब ये 7 प्रिंट हो जाएगा आपका, इसके बाद फिर क्या होगा, आपकी ये लाइन भी एग्जीक्यूट हो जाएगी थर्ड वाली और ये फंक्शन भी ओवर हो गया। जब ये फंक्शन भी ओवर हो गया तो अब कंट्रोल कहाँ जाएगा बेटा, फर्स्ट कॉल की सेकेंड लाइन पे, फर्स्ट कॉल की सेकेंड लाइन भी आपकी ओवर हो जाएगी और कंट्रोल आएगा थर्ड लाइन पे, नम टू वर्ड और 8। यहाँ पे देखिए थर्ड कॉल में डी की वैल्यू कितनी है, 8 है, ठीक है ना। तो यानी कि नम टू वर्ड, यानी फिर से वही पिछले फंक्शन में जाओगे और वो क्या करेगा, 3 7 के आगे बेटा आपके लिए 8 प्रिंट कर देगा, ठीक है। तो ऐसे आपका ये यहाँ पे आंसर ये प्रिंट हो जाएगा 378, और फिर आपका ये फंक्शन भी ओवर हो जाएगा और कंट्रोल, आप देखिए पहली कॉल भी ओवर हो गई और जब फर्स्ट कॉल भी ओवर हो गई तो आप कंट्रोल कहाँ मूव कर जाएगा आपका, फिर से जहाँ से आपने ये फंक्शन कॉल किया होगा, वॉइड EXT डिजिट, ठीक है ना। तो अब मेरा ख्याल है आप ये रिकर्सिव टेक्निक से मैंने कैसे नंबर के वर्ड प्रिंट किए हैं, मेरा ख्याल है अब आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब आइएगा फिर से अपनी मेन सॉल्यूशन पे, ठीक है। जब आपने ये पूरा अपना जब ये प्रोग्राम बना लिया आफ्टर जो राइटिंग डाउन द होल प्रोग्राम, अब आपको पता है कि फाइनली आपको एक काम और करना होता है, क्या, मेन लिखना है। तो मेन बहुत ईजी है, अब आप अपनी क्लास का ऑब्जेक्ट बनाइए, कन्वर्ट सी इक्वल टू न्यू कन्वर्ट सी डॉट INP नम, तो आपने ये यहाँ पे INP नम वाला फंक्शन, तो n की वैल्यू इनपुट कर दी और फिर आपने कॉल कर लिया अपना रिकर्सिव फंक्शन EXT डिजिट, और इसमें नम की वैल्यू कैसे पास करोगे, सी डॉट n, यानी वो जो ऑब्जेक्ट में जो आपने n की एंट्री ली है ये यहाँ पे पास कर दीजिए, तो 378 पास हो जाएगा और बेटा ऑल द वैल्यूज विल गेट प्रिंटेड इन द वर्ड्स ऑन द स्क्रीन, ठीक है। तो आई होप कि ये क्लियर हो गया होगा। तो ये आपका बेटा सेकेंड आंसर था और ये प्रॉब्लम बोर्ड में भी अपीयर हुई है, ठीक है। तो इसको ध्यान से देखिएगा, फिर हम लोग मिलते हैं अगली बार, तो इसकी जो थर्ड प्रॉब्लम है वो सॉल्व करते हैं। थैंक यू।